ये देखें जी, आज माशाल्लाह हमारे पास ड्रम स्टिक है। ये जी एक ड्रम स्टिक उठा के चेक कराएं भाई जी। माशाल्लाह ये 200 रुपये की आपको ड्रम स्टिक मिलेगी। क्या बात है जी, ये बहुत आला ड्रम स्टिकें हैं। और इसके अलावा ये देखें, ये तैयार भी हो रही हैं और ये भाई ने इनको उल्टा पल्टी कर दी है और बेहतरीन बनती हुई हैं। ये देखो।